जी दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। ये देखें, ये मेरे कबूतर हैं, ठीक है जी। ये ऊपर छत पे बैठे हैं, ठीक है जी। और तीन चार कबूतर नीचे दाने खा रहे हैं, ठीक है जी। ये अपना घोंसला बना रहे हैं, ठीक है जी। ये दोनों बहुत अच्छे कबूतर हैं, ठीक है। ये पिछले वीडियो में आपको इनके बारे में बताया, ठीक है जी। अगर इनका एक बच्चा बड़ा हो जाए या दो बच्चे बड़े हो जाए, फिर ये अंडे दे देते हैं, ठीक है जी। कितने कमाल के कबूतर हैं, ठीक है जी। आप ये देख सकते हैं, ठीक है जी। ये कैसे खा रहे हैं, ठीक है जी। दाने खा रहे हैं, इधर उधर घूम रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है जी। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब और लाइक कमेंट्स वगैरह ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि मैं आपके लिए इससे भी बेहतर वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ चैनल पर, ठीक है जी। ये देखें, ये कबूतर हैं, ठीक है जी। ये दाने खा रहे हैं, ठीक है जी। ये देखें, क्या आपको इन कबूतरों को ना आप जानते हैं? अगर आप ना इन कबूतरों को जानते हैं तो कमेंट में आप इन कबूतर का नाम बता दीजिएगा, ठीक है जी। आप ये देखें कबूतर कितने अच्छे हैं, ठीक है जी। बहुत ही प्यारे कबूतर हैं, ठीक है जी।